दिनों में हो सकती है पाकिस्तान के सबक वीटी सरब्रा इमरान खान 11 जून को अडियाला जेल से बाहर आ सकते हैं तहरीक इंसाफ के सरकर्दा और पार्टी के मौजूदा वक्त में सरब्राहर अली खान बैरिस्टर की तरफ से यह दावा किया गया है और दावा ऐसे वक्त में किया गया है जब सियासी तौर पर पाकिस्तान के अंदर काफी उथल पुथल है अंक कादर ट्रस्ट केस में जिस पर ऑलरेडी इमरान खान और उनकी अहिया जेल में है इन सब के दरमियान समाज जो कि परसों यानी ग्यारह जून को होने जा रही है जेल से बाहर आने का इम्कान है पाकिस्तानी तहरीकी इंसाफ के जो सरपरा इस वक्त की जगह काम कर रहे हैं गौहर अली खान का ये दावा है की वो मुद्द के रोज जेल से बाहर आएंगे और इस्लामाबाद हाईकोर्ट में जहाँ सबक वजरम पाकिस्तान और उनकी अहल्या बुश्रा बीबी की सजा मुआतली की दरखास्तों पर ग्यारह जून को समाप्त होने जा रही है और आपको ये भी याद दिलाते चले की गुजस्तर साल इस केस में एक बड़ी समात हुई थी, थी और उससे पहले अगस्त दो हजार तेईस से मुतद केसों में इमरान खान जेल में बंद है एग्जीक्यूटिव रेलिटर इशफाक गौहर हमारे साथ हैं इशफाक इस खबर को किस हद तक दुरुस्त माना जाए पाकिस्तान के मीडिया आउटलेट्स इस बात की क्या तस्दीक कर रहे हैं और जो पीटीआई के मौजूदा सरबरा गौहर अली खान दावा कर रहे हैं इसकी बुनियाद क्या है देखिए पाकिस्तान के अंदर डिप्लो डिप्लोमेटिक एफर्ट्स पर काफी चिडिएशन दुनिया के मुख्तलिफोरों में गया तो बहुत सारी जगहों पर आवाज उठी कि डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन को मजीदी मजबूत पाकिस्तान के अंदर करना चाहिए स्पेशली अमेरिका के अंदर यह बात उठी और वहां पर इमरान खान के मुसलसल कैद और इमरान खान पर लगी पाबंदियों पर जो है वो बात हुई है और यही वजह है कि पाकिस्तानी एस्टैब्लिशमेंट पर थोड़ा सा दबाव भी है और फिर ये खबर सामने आ रही है कि ग्यारह तारीख को जब रिमांड खत्म होनी है उसके बाद जो पी के जराया अभी और पी के जो सीनियर लीडर्स हैं वो लगातार ये बता रहे हैं कि इमरान खान की रिहाई शायद हो सकती है ग्यारह तारीख और दिशा भी जो इमरान खान की एरिया है उसे भी शायद फिलहाल जमानत पर आने होने दिया जाएगा और बाद में जो है जाएगी इधर पीटीआई के जो है वो इस बात की तस्दीक कर रहे हैं कि कितना के तहत प्लानिंग की गई है और हमें उम्मीद है कि अदालत के अंदर की बार मायूसी नहीं होगी क्योंकि तमाम तमाम मामला इमरान खान के हाथ में और उन्हें उम्मीद है की अदालत जो है वो ये करेगी लेकिन वही दूसरे जरा ये बता रहे की एक डील हो रही है इमरान खान और पीटीआई और सरकार नवाज शरीफ और शहबाज शरीफ या मुस्लिम लीग के बीच में एक डील हो रही है जी और उसी डील का ये नतीजा है की आस्ता आहिस्ता करके इमरान खान को बाहर आने की इजाजत दी जाएगा ये तब हो रहा है जब पाकिस्तान के अंदर एक बजट सेशन होने जा रहा है सिर्फ चंद दिनों के अंदर अंदर बजट सेशन होगा और उसमें पाकिस्तान के सामने बुनियादी मामला होगा की जिस तरीके से फाइनेंशियल टास्क फोर्स और एशियन बैंक और डेवलपमेंट बैंक ने जो पैसा दिया है उन तमाम मामला में जो एतराज और मामला है उन्हें किस तरीके से निपटा जाए वहां पर सरकार को निपटने की पूरी कोशिश करेंगे और वो प्रेशर वहां पर कम हो और मामला सही तरीके से आगे बढ़े तो ये शायद एक डील के साथ इमरान खान को बाहर है कि उनके अगर की के बाद उनको रिहाई मिल जाती है जमानत मिलती है किसी सियासी पेशरफ की तरफ भी पाकिस्तान जा रहा है देखिए सियासत पर तो मुझे भी साफ नजर आ रहा है की कुछ इस तरीके का है, कि कुछ है तो के कुछ चीजें हैं जो तब्दीली की ओर जा रही है पाकिस्तान के अंदर क्योंकि पाकिस्तान की पोलिटिकल लीडरशिप पर प्रेशर बहुत ज्यादा इंटरनेशनल फोरम पर है तो लेते सोच होगा क्या लेकिन अभी अगर आप गर्मेंट गाया जो पाकिस्तान के वो काफी टाइमलेट है इस पूरे मामले पर और वो ये बताने के कोर्ट डिसाइड इमरान खान के बारे में क्या कुछ कर करना है लेकिन पीसीआई का बार बसता है कि ना की बार इमरान खान बाहर आए बहुत बहुत शुक्रिया गौहर